तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हेल्थ संबंधित नए नए टिप्स की वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूखी खांसी के लिए घर का टिप्स बताएंगे जिससे आपका खांसी जड़ से ख़त्म होने वाला है। दोस्तों, सूखी खांसी ऐसी खतरनाक है कि पूरा बॉडी को हिलाकर रख देते हैं और साथ में पूरा बॉडी में दर्द, जैसे कि छाती में, पसली में दर्द पैदा कर देते हैं। तो दोस्तों, आज इसको दूर करने के लिए घर का नुस्खा आपको बताएंगे। दोस्तों, इसमें 4 नुस्खा आपको बताते हैं। ये चारों में से किसी एक नुस्खा को आप आजमाएंगे तो आपका खांसी जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, पहले शहद की बात करते हैं। दोस्तों, शहद गले की खराश और गले की इन्फेक्शन ख़त्म करने के लिए बहुत ही अहम भूमिका निभाते हैं। तो दोस्तों, पहले शहद 2 चम्मच और 1 गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर रोज़ाना पिएं और साथ में 1 गिलास गर्म पानी में 1 चिमटी नमक डालकर गरारे करें। इससे आपका खांसी और गले का इन्फेक्शन बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, दूसरा जो है पीपल के गांठ। एक पीपल को गांठ को आप पीस लेना, पीसकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर रोज़ाना खाएं। दोस्तों, इससे भी आपको सूखी खांसी में लाभ मिलेगा। दोस्तों, तीसरा अदरक और नमक। दोस्तों, अदरक के 1 गांठ पीस लेना, उसमें 1 चिमटी नमक मिला के दांतों के नीचे दबाना है और उसमें से जो रस निकलेगा वो रस आपको पीना है। फिर 10-15 मिनट बाद आप कुल्ला कर लेना। ऐसा रोज़ाना करना है। इससे आपका धीमे धीमे खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। और दोस्तों, चौथा जो टिप्स है वो है काली मिर्च और शहद। दोस्तों, 4 या 5 काली मिर्च पीसकर थोड़ा सा शहद मिलाकर रोज़ाना खाएं। इससे आपका खांसी बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, सूखी खांसी के लिए शहद का अहम भूमिका है। और दोस्तों, इस टिप से अगर आपको आराम मिला तो आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपको और आपके दोस्तों को सूखी खांसी से राहत मिले। दोस्तों, आज इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।